रश्मि दिल से आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग एंड वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। और अभी टाइम है 4:40 और लगभग शाम होने को ही आया है। तो आज भी मैं एक चैलेंज वीडियो लेकर आई हूँ, ईटिंग चैलेंज वीडियो। सो फ्रेंड्स, बने रहिए वीडियो में आखिर तक और चलिए देखते हैं आज के वीडियो में क्या क्या होता है। आज का वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो प्लीज़ वीडियो में आखिर तक बने रहिए। आज के कंपटीशन में मेरे साथ है मेरी सिस्टर ऋतुपर्णा बर्मन और दूसरी है मेरी विपाशा। सो फ्रेंड्स, आज तीनों सिस्टर मिलकर धमाल मचाने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज के चैलेंज में हम लोग स्वीट्स और नमकीन दोनों ही खाने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज के चैलेंज की डिफिकल्टी यही है क्योंकि हम कोई भी पानी या फिर कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल नहीं कर सकते। फ्रेंड्स, सब चीजें इक्वली डिवाइडेड है तीनों में। और देखते हैं आज के चैलेंज में कौन जीतते हैं, विपाशा, ऋतुपर्णा या फिर मैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में यही है कि ये सब आपके चीजें इक्वल में बराबर में बांटा हुआ है। तो जो भी सबसे पहले खत्म कर पाएगा वही चैलेंज जीत जाएगा। तो ठीक है, चैलेंज स्टार्ट करते हैं। रेडी हो तुम दोनों? एकदम। स्टार्ट करते हैं आज का चैलेंज। 3, 2, 1 गो। मैं पहले ये खाने वाली हूँ। My favorite. तो फ्रेंड्स, रिप्ले करके देखना पड़ेगा कि इन दोनों में से कौन पहले, इन दोनों में से किसने पहले खत्म की। मैंने, मेरा खत्म हो ही जाता, बस ये सिर्फ 3 ही चीजें बाकी रह गई। कोई नहीं, आई एम नॉट ए लूजर। You are. नो। I have seen your earlier. Oh, really? Yeah, No, I'm videos. not a loser. तो फ्रेंड्स, आज का चैलेंज यही तक था। मुझे रिप्ले करके भी नहीं पता चला इन दोनों में से किसने जीता। तो फ्रेंड्स, प्लीज आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इन दोनों में से किसने जीता। आज भी ईटिंग चैलेंज में विपाशा ही जीती है या फिर ऋतुपर्णा। प्लीज कमेंट प्लीज। फ्रेंड्स, आज की वीडियो अगर आप सब लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज ढेर सारा लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और जो लोग नए हैं मेरे चैनल पर, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्टे कूल, स्टे सेफ, लव यू ऑल, बाय बाय।